तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग न्यू वीडियो लगाए हम आपके साथ। हाय होप आप ठीक ही होगे। कालू की दोहराए आए हम गाड़ी सुधरवाने। गाड़ी बेकार हो चुकी है। कालू कहाँ गया है देखते हैं। दुकान में होगा अपनी। कहाँ गया है? गाड़ी और गिर चुकी है हमारी, रिपेयर करेगा। कहाँ गया है कालू? बोल क्या बात है। हाँ, क्या कह रहा है बता। तो भाई मेरी गाड़ी सही कर दे, मैं खाना खा के आता हूँ, मुझे भूख लग रही है। खा क्या खाना, इतने में मौके का फायदा उठाता हूँ, इसका जादू से ठीक कर देता हूँ। सो गाइस, हो चुकी है ठीक गाड़ी। अब हम मैं इसे रुपये इतने में सोने जाता हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है। कालू के दोहरे चलते हैं, कालू ने सही कर दी होगी गाड़ी। कालू भाई बाहर आ। हाँ भाई, होगी गाड़ी ठीक तेरी, ले जा। गाड़ी का फेरा लेते हैं हम। गाड़ी तो सही हो चुकी है, चलते हैं इस तरफ। जल्दी चलता हूँ मैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने दोस्तों को शेयर कर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।